दोस्तों अगर आप भी YouTube शॉर्ट्स, Instagram रील्स, ब्लॉग्स या कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं तो दोस्तों ये वीडियो पर रुक जाओ क्योंकि ये वीडियो आप ही लोगों के काम का होने वाला है। सबसे पहले गाइस आप ये सब साउंड इफेक्ट्स को सुनो। दोस्तों अगर और गाइस इस तरह के साउंड इफेक्ट्स आपने कहीं ना कहीं तो वायरल वीडियोस में जरूर ही सुना होगा। और दोस्तों इस तरह के साउंड इफेक्ट्स को लगाने से आपका वीडियो बहुत ही ज्यादा इंगेजिंग बन जाता है और वायरल होने का चांस भी बढ़ जाता है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि इसको डाउनलोड कहाँ से करें, और एक सवाल सबसे बड़ा होता है कि ये कॉपीराइट होगा या नहीं। आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ से आप हजारों साउंड इफेक्ट्स इजीली डाउनलोड कर सकते हो विदाउट कॉपीराइट। जी हाँ दोस्तों, आप आसानी से अपने वीडियो पर यूज भी कर सकते हो और आराम से अपने यूट्यूब पर अपलोड करो, कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा और आप जितना चाहे साउंड इफेक्ट्स वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि लास्ट में आपको बताऊंगा कि इसको यूज कैसे करते हैं अपनी वीडियो पर। तो चलो दोस्तों ज्यादा वक्त बर्बाद नहीं करेंगे, आओ चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। भाई साहब मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ गया हूँ। यहाँ पर से देखो आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल फोन के गूगल को ओपन कर लेना है। ठीक है, गूगल को ओपन करना है। यहाँ पर से आपको सर्च करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है माई इंस्टेंट। ठीक है, माई इंस्टेंट सर्च कर लेना है और यहाँ पर से सबसे फर्स्ट वेबसाइट आपको दिख जाएगा माई इंस्टेंट करके। ठीक है, इस पर आपको जैसे ही आप ओपन करोगे ना इस वेबसाइट को, तो यहाँ पर से देखो आपको यहाँ पर से ढेर सारे बटन्स मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर से आपको क्या करना है, कोई भी बटन पर क्लिक करना है। जैसे देखो यहाँ पर रेड, ब्लैक, येलो अलग अलग कलर के बटन्स है। ठीक है, तो जैसे ही मैं एक बटन पर क्लिक करता हूँ, देखो यहाँ पर से जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पर से साउंड इफेक्ट सुनाई दिया। ठीक है, यहाँ पर से आपको ढेर सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ पर वायरल साउंड इफेक्ट जितने भी चल रहे हैं ना, यहाँ पर से देखो, यहाँ पर से देखो, यहाँ पर से जितने वीडियो पर साउंड इफेक्ट्स यूज होते हैं, वायरल चल रहा है, सारा चीज आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और आपको यहाँ पर से देखो आपको जो भी पसंद आ रहा है ना, यहाँ पर आप सुन सकते हो और उसके बाद डाउनलोड कर सकते हो। आपको जो भी पसंद है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। आप यहाँ पर से सबसे बड़ा बात है इसको डाउनलोड कैसे करना है। ठीक है, तो सबसे पहले देखो आपको नीचे में जो लिखा हुआ है, देखो रेड बटन है, इसके नीचे में यहाँ पर फा लिखा हुआ है। ठीक है, तो उसी पर क्लिक करना है, टेक्स्ट पर। ठीक है, अब देखो टेक्स्ट पर क्लिक करना है। टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर से आपको ये बड़ा सा रेड बटन दिखेगा। नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर से आपको ढेर सारा ऑप्शन मिल जाता है। बट आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर से आपको डाउनलोड MP3 का ऑप्शन मिलता है। देखो लास्ट के सेकंड नंबर में यहाँ पर से देखो डाउनलोड MP3 है। इस पर क्लिक करते ही ना आपके डायरेक्ट गैलरी में जाकर, मतलब मोबाइल के फाइल में जाकर डाउनलोड हो जाएगा। देखो डाउनलोड भी हो गया। ज्यादा MB का रहता है ना, KB में रहता है, तो तुरंत डाउनलोड हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर से देखो आप सुन भी सकते हो। यहाँ पर से ये डाउनलोड हो चुका है। आपके मोबाइल के फाइल मैनेजर पर आप चले जाते हो तो यहाँ पर आपके फाइल पर देखो सबसे ऊपर में ही शो करेगा फा। देखो यहाँ पर से डाउनलोड भी हो चुका है। और अब देखो इसको आपको यूज कैसे करना है। तो आप अपने वीडियो को कोई भी ऐप में एडिट करते हो, जैसे लाइक कैपकट हो गया, VN हो गया, काइनमास्टर हो गया, आप कहीं भी एडिट करते हो, InShot हो गया। ठीक है, तो आपको वहां पर से साउंड का ऑप्शन मिलता है। तो वहां पर से आपको माई म्यूजिक का भी ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आपके मोबाइल का जो लाइब्रेरी का ऑडियो है वहां से आप ले लेते हो। ठीक है, तो वहीं पर से जाना है और आपको जो भी मोबाइल पर सेव हो गया वहीं पर से आपको मिल जाएगा। तो आप आराम से जहां पर भी आपको वहां पर ऑडियो ऐड करना है, साउंड इफेक्ट्स, तो वहां पर से आप इजीली ऐड कर सकते हो। और रहा बात, आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं देखने को मिलेगा। ये साउंड इफेक्ट्स बिल्कुल फ्री है, कॉपीराइट फ्री है। ठीक है, आप आराम से यूज करो अपने वीडियो पर, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, और तब तक के लिए आप कमेंट में कर दो आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, मैं जरूर लेकर आऊंगा। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।